बॉक्स को हटा देते हैं। ये देखिए बॉक्स ऑल्टन का, इसमें एमआरपी लिखा है 2300, लेकिन हमको सिर्फ 779 ही लगा है। तो इसको अनबॉक्सिंग करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये 7 ईयर वारंटी है, बहुत बढ़िया 7 ईयर। अच्छा है, ये तो फ्लिपकार्ट का पेज में लिखा नहीं था 7 ईयर वारंटी। देखिए ये बैक साइड है, ये भी देखिए ऑल्टन का। और ये फॉन्ट अच्छे से देखिए 6 बाई 6 इंच का, ये ठीक है। ये पूरा SS304 का है, SS304 जो जंग नहीं लगता है वो वाला। ये देखिए इसमें एक नेट भी है, अंदर देखिए एक नेट है। अगर कुछ कचरा है तो इसमें डूब जाएगा कचरा, तो इसको हमको लगाना है, ठीक है। तो हम अभी आपको दिखाएंगे कैसे लगता है। काटे नहीं